नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल रीडिंग लवर्स पर। दोस्तों, आज की जो वीडियो है इसमें हम बात करेंगे यहाँ पर जो नवोदय विद्यालय जो है एनवीएस, इसके द्वारा हाल ही में जो अपडेट जारी की गई है। और अगर आप इस पूरी अपडेट को देखना चाहते हैं कि यह क्या है, इस पूरी प्रक्रिया को देखना चाहते हैं तो हमारे साथ अंत तक बने रहिएगा। तो दोस्तों, यहाँ पर बात करें नोटिस के बारे में, तो ये जो नवोदय विद्यालय है इसके द्वारा एलडीसी स्किल टेस्ट के जो एडमिट कार्ड है ये जारी कर दिए गए हैं। तो आप जो यहाँ पर ये जो एग्ज़ाम शेड्यूल जो जारी हुआ था, तो इसमें आप देख सकते हैं डेट इसमें स्किल टेस्ट की 16/9/21 थी, 16/9/21 है। और जिनका भी जो यहाँ पर ये जो टेस्ट होगा उसके जो एडमिट कार्ड है जारी हो गए हैं। और अगर आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, तो उसका जो लिंक है, सीधा लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो वहां से सीधे आप जो अपने एडमिट कार्ड है उसको डाउनलोड कर सकते हैं, या जो इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर जाकर भी आप जैसे डाउनलोड कर सकते हैं। दोनों का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अब जो हम एडमिट कार्ड पर चलते हैं कि किस प्रकार आप अपना जो एडमिट कार्ड है ये डाउनलोड कर सकते हैं। तो अब जो हम यहाँ पर जो नवोदय विद्यालय की जो ऑफिशियल जो वेबसाइट है इस पर आ गए हैं। और अगर आप अपना जो एडमिट कार्ड से डाउनलोड करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको जो यूज़र आईडी है, रजिस्ट्रेशन नंबर, इसकी आवश्यकता होगी, और जो पासवर्ड है इसकी आवश्यकता होगी। उसके बाद आपने यहाँ से लॉगिन करना है। और अगर आप किसी कार्ड से अपना जो पासवर्ड है ये भूल गए हैं तो यहाँ से आप अपना पासवर्ड देख सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपना जो यहाँ पर एडमिट कार्ड है इसे डाउनलोड कर सकते हैं, या जो इनकी जो ऑफिशियल जो वेबसाइट है उस पर भी किस तरीके से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं, तो आप जो हम उसे भी देखेंगे। तो अब जो हम यहाँ पर इनकी जो ये ऑफिशियल वेबसाइट है इस पर हैं, तो आप किस तरीके से अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये जो ऊपर जो यहाँ पर 3 डॉट जो दी गई है, आपने इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आप जो है इस पेज पर आ जाओगे। तो इस पर आने के बाद आप यहाँ पर जा देख सकते हैं डाउनलोड वाला जो ऑप्शन है, लिंक फॉर डाउनलोडिंग एडमिट कार्ड फॉर अपीयरिंग स्किल टेस्ट और एलडीसी अंडर डायरेक्ट रिक्रूटमेंट ड्राइव जुलाई 2019, 3/9 पब्लिश डेट है 3/9/2021। और यहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो जैसे ही आप जो इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने वैसा ही पेज निकल के आएगा जैसे हमने पहले किया था। तो दोनों में जो तरीका यही है, आपने यहाँ पर यूजर आईडी और यहाँ पासवर्ड, उसके बाद लॉगिन करना है। तो इस तरीके से आप जो अपना जो एडमिट कार्ड है उसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये जो यहाँ पर नवोदय विद्यालय के द्वारा एलडीसी एग्ज़ाम को लेकर बड़ी अपडेट जारी की गई है। और दोस्तों, अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, और साथ में जो घंटे वाला आइकॉन है उसे जरूर दबाएं, जिससे जो आपको हमारे आने वाली जो वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। और दोस्तों, वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कीजिएगा। और हमारे साथ अंत बनाने के लिए धन्यवाद।